दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो लास्ट वीडियो जो आपने देखी होगी यार, वो देखी होगी आपने मसूरी की। और देखो यार, आप लोगों में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मसूरी की जो पहली मतलब जो वो धनौल्टी से लंडौर वाला पार्ट था, उसमें बहुत ज़्यादा वीडियो क्लिप्स थी। सेकंड वाले में क्लिप्स नहीं थी, क्योंकि गाइस देखो यार, मेरे पास ना 128 GB है सिर्फ फ़ोन। बाकी जो उसकी स्पेस मिलती है तो 128 GB में मुझे सब कुछ करना पड़ता है। तो इस चक्कर में थोड़ी सी वीडियोस डिस्प्लेस हो गई थी। और देखो अभी मेरे को निकलना था आज दिल्ली, तो दिल्ली में इसलिए नहीं निकल पाया क्योंकि मेरे घर वाले आ रहे हैं रास्ते में, अभी गांव जा रहे थे वो। और पापा ने बोला कि मेरे से गाड़ी नहीं चलाई जाएगी तो साथ में चलेंगे। और एक मेन रीज़न मेरा देखो ना जाने का ये भी है कि मेरे ना पैर में चोट लगी है। देखो आप लोगों को दिख रहा होगा, ये ना पूरा सूज रखा भयंकर पैर। और ये सब कुछ हुआ हमारे अयान भाई के बर्नआउट वाले इवेंट के टाइम पे। और उस टाइम पे मेरा कैमरा भी ख़त्म हो गया था। देखो वह मतलब कैमरे की बैटरी लो हो गई थी, जो लास्ट में फुटेज नहीं बना पाया। उस दिन हमने से 160 टच किया था भाई, 2 बंदों के साथ। और मतलब वो जो राइड थी ना, उस राइड में तो मज़ा ही आ गया भाई, मैं क्या ही बोलूँ। और भाई मतलब आप लोगों को वीडियोस कैसी लग रही हैं मेरे को बताओ भयंकर। और हम अभी आज हम जा रहे हैं फिलहाल विकासनगर पहले। और विकासनगर जाने के बाद देखो हमारा प्लान जो है वो मेरी बहन की शादी में जाने का है। और वो हम निकलेंगे या तो प्रोबेबली कल सुबह या कल दिन तक, और शाम को हम पहुंच जाएंगे शादी में। तो दीदी सॉरी, देखो मैं भी आ नहीं पाया, मेरे को आ जाना, मेरे को कल आ नहीं था क्योंकि मेरा ना साथ देखो बहुत सारे 2-3 इवेंट ऐसे हो गए थे। देखो पहले मैं एकदम से मतलब अनप्लान ट्रिप हुआ मेरा धनौल्टी का, और धनौल्टी के बाद हम गए लंडौर मसूरी। फिर हमारा चक्राता का प्लान था पर वो प्लान कैंसिल हो गया, वो लोग चल गए, वो लोग मसूरी में रुके। और उस कारण मैं को थोड़ा सा लेट हो गया, मैं घर आया। फिर वीडियो में थोड़ा हॉट पॉच हो गया। उसके अगले दिन इवेंट था। फिर उसके बाद मैं 2 दिन से डायरेक्ट मतलब घर पे बैठ के ही वीडियोस बना रहा था, क्योंकि मेरे को मतलब डाटा इधर उधर बहुत करना पड़ता है देखो वीडियोस के लिए। और क्वालिटी भी आपको बहुत बढ़िया से बढ़िया देनी है देखो भाई, तो इसलिए थोड़ा टाइम लग जाता है। तो मेरे को बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला भी वो ब्लॉगिंग वगैरह करने का। तो आज मेरे को ब्लॉगिंग का टाइम मिल रहा है। तो आज हम ब्लॉगिंग कर रहे हैं अपनी Uk16 में। और सबसे सब पूछते रहते हैं भाई कहाँ है कहाँ है कहाँ है। तो देखो ये रही, बस आजकल मैं चलाता इसलिए नहीं हुई क्योंकि भाई ये बहुत ज़्यादा तेल पीती है यार। मुझे अब रियलाइज़ हुई ये चीज़, पहले नहीं होती थी भाई देखो। पर जब से मैंने ये दूसरी बाइक चलानी शुरू करी था, ये स्प्लेंडर हो गई, हीरो होंडा हो गई, और वो हो गई क्या बोलते हैं पल्सर हो गई आपकी, और भी बहुत बाइकें हैं। इन सबके एवरेज बहुत अच्छे हैं भाई, बहुत ज़्यादा अच्छा। और चलो ठीक है, Uk का एवरेज भी अच्छा, ऐसी बात नहीं है, 6-7 साल हो गए चलाते हुए भाई, पर फिर भी। तो चलो चलते हैं और मिलते हैं आप लोगों से सीधा आगे।
तेज नहीं चलना चाहिए भाई, जितना तेज नहीं चलना चाहिए। अगर आप इतना तेज चलोगे तो कॉन्सिक्वेंसेस तैयार रखना है, कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। ओ तेरी नस्ल में नकदियाँ हूँ सलाम